80 नंबर एक माल तो मंझाई होगी, सैंडिंग करी जाएगी। सैंडिंग के बाद इसमें बॉडी फिलर आता है एक येलो कलर का, बॉडी फिलिंग होगी। उसमें फिलिंग से ना सारे डेंट कवर होंगे, उसके जो माइनर डेंट होंगे वो सब कवर हो जाएंगे। उसके बाद पट्टी फिलर काटा जाएगा। फिलर काटने के बाद इसमें एंट्री पुट्टी भरी जाएगी। एंट्री पुट्टी भरने के बाद भैया क्या वो भी सैंडिंग करी जाएगी 320 नंबर एक माल से। वो सैंडिंग के बाद फिर इसमें लगेगा प्राइमर सरफेसर। उससे क्या होगा सारे लाइन उड़ा के सारे कवर हो जाएंगी। प्राइमर सरफेसर लगने के बाद उसकी सैंडिंग होगी 400 नंबर एक माल से स्क्रैप पेपर से। तो फिर उसके बाद लास्ट पेंट इसमें लास्ट कोट पेंट का करा जाएगा, उससे फिर फाइनल फिनिश होगी गाड़ी में। और पेंट के बाद फिर उसके बाद 1-2 दिन के बाद इसमें जब रंग बढ़िया सूख जाएगा उसके बाद फिर इसमें 1000 नंबर एक माल है। सैंडिंग करने के बाद फिर मशीन से रबिंग होगी, फिर और ग्लॉसिंग बढ़िया हो जाएगी इसकी, मतलब बिल्कुल ओरिजिनल शाइन मिलेगी आपको। ये भी डोर सड़ा हुआ था यहाँ पर, ये पैचिंग करा के ये काट के निकाल के नया पैच लगाया गया। ये पूरा ये पैच किया गया, बिल्कुल ओरिजिनल टाइप हो गया। ये सड़ा हुआ था ये। कि रूफ भी डेंटिंग कर ली मैंने, रूफ की डेंटिंग हो गई सारी। उधर अब ये पॉलिश पे आएगा सब। अब नहीं ये अब ये इसमें जो ना इसको पेंट करवाएंगे शायद पट्टी, लेकिन नहीं बनवाएंगे इतना। ये बाइक बना के लगाया, ये बाइक बना के लगाया, ये देखिए वेल्डिंग करी है, ये पैकिंग करी है बनाया, ये वेल्डिंग करी गई है, ये बेड लगा गया गया। उधर पीछे दरवाजे बना के लगाया गया। कहाँ पे? डोर दिखाओ। हाँ ये डरवाने यहाँ तो गल गया था ना, ये कार को नया बना के लगाया गया। अच्छा क्या हुआ? ये तो पानी जहाँ जहाँ पानी रुकता है वहाँ पर चलाना शुरू कर देता है। रोज गाड़ी नहीं धुलनी चाहिए। अच्छा अब तो ये गाड़ियों की चादर में टेक्नोलॉजी बदल दी बहुत लोगों ने। हाँ पहले मेजर डेट तो भैया ऐसी होती थी डेली, मतलब हर साल डेंट पेंट होती थी, क्योंकि उसकी चादरें ऐसी ही होती थी डायरेक्ट, मतलब उन्होंने बस बना के बस डायरेक्ट लगा दिया। अब ये चादर में अंदर वो मिला जाता है केमिकल मिलता है तो जल्दी सड़ती नहीं। हालांकि क्वालिटी पहले तो बहुत पतली हो गई है, पहले तो बहुत मोटी आती थी चादरें अम्बेसडर फीएट में, अब तो बहुत पतली आ गई। लेकिन क्या ना वो उन्होंने टेक्नोलॉजी बदल दी, तो चादर बनते थे ना इसमें अंदर केमिकल को मिलाता है, तो उससे क्या हुआ ना ये गाड़ी सड़ती बहुत कम है। पहले तो फीएट अम्बेसडर में हर साल डेंट पेंट करता था, जिनकी गाड़ी एक बार करी तो अगले साल भी डेंट पेंट होती थी। लेकिन अब ये खारे पानी की वजह से ज़्यादातर लोग घरों में जो धोते हैं खारे पानी से, और ये डेली धोने की वजह से भी होता है। ले गया था।
भाग दो और छिपाओ। कहाँ तक छिपोगे? करो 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 करो। पेंटिंग का पहला स्टेप शुरू हो गया है। मंझाई का बॉडी फिलर भरा जा रहा है इसमें ये। हाँ। अब ये मंझाई और उसकी सैंडिंग करी जा रही है। तो सैंडिंग के बाद इसमें अब एंटी पुट्टी भरी जाएगी। पहला स्टेप शुरू हो गया ये पेंट का। अब ये फिलिंग करने के बाद अब ये उसके बाद ये सैंडिंग करेंगे। सैंड करके फिर उसको एंटी पुट्टी भरी जाएगी, फिर लगेगा सरफेस। फिर लास्ट स्टेप होगा पेंटिंग का। पेंट का काम शुरू हो गया। ये शिफ्ट कर रहे हैं इसके बाद कुछ नहीं जो भरा है वो कहीं हो जाएगा। गाड़ी हाँ